हमारे पास कॉल आई थी कि एक बच्चे की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। हम जैसे ही वहाँ पर पहुँचे तुरंत, तो वहाँ पर जाकर देखा हमने कि बच्चा बहुत बुरी तरह, बच्चे को अटैक पड़ा हुआ है। हमने उसको तुरंत से रेस्क्यू किया और फटाफट इमरजेंसी में लेकर भागे। उसका इलाज शुरू करवाया और अब वो बच्चा थोड़ा स्टेबल है। अगर आपको हमारा काम अच्छा लगे तो आप भी हमें इस काम, नेक काम में अपना सपोर्ट कर सकते हैं। आपका छोटा सा सपोर्ट इन मासूम जिंदगियों को बचाने में बहुत मदद कर सकता है। प्लीज़ हमारी मदद करें।